नमस्कार दोस्तों, गुरु देसी दवाखाना में आपका हार्दिक स्वागत है। आज हम बात करेंगे जिन लोगों को सूजन रहती है पूरे शरीर में किसी भी भाग में क्यों ना हो और काफ़ी दवाइयाँ खा ली और सूजन ठीक नहीं हो पाती। इसलिए आज हम एक दवा लेके आए जिससे आपको पूर्ण लाभ मिले। और सूजन किसी अंग में है तो देखें कि कारण क्या है, क्यों नहीं है, किस कारण से सूजन आई है, किसी का क्यों क्या कारण है, क्या नहीं है, पूरी जांच परख के लेना चाहिए, जब आगे का इलाज करना चाहिए। और जिन लोगों को सूजन चाहे हाथ में हो, चाहे पैर में हो, चाहे पेट पे हो, किसी भी अंग पे क्यों ना हो, उसमें ये दवा हम जो बताएंगे वो दवा आपको पूर्ण लाभ देगी। और दवा के साथ साथ परहेज भी रखें। बाहर का तला हुआ नहीं खाना चाहिए, गर्म पानी का सेवन करें, मिर्च मसाले कम कर दें। और जो उल्टा सीधा बाहर का खा लेते हैं उससे प्रॉब्लम बढ़ती है, घटने का तो नाम लेती ही नहीं है। इसलिए निवेदन है सभी से कि दवाई के साथ साथ परहेज भी बहुत ज़रूरी है। बहुत से लोग ऐसे हैं कि दवा भी खा रहे हैं और परहेज भी नहीं कर रहे, जिससे वो ठीक नहीं हो पाते। दही, मठा, चावल, इमली, बाहर का जो तला हुआ होता है वो नहीं खाना चाहिए बिल्कुल भी। और वो दवा जो हम बताएंगे उसे निरंतर सेवन करने से ये प्रॉब्लम सूजन की कहीं की भी हो बिल्कुल जड़ से ठीक हो जाती है। और जिन लोगों को कफ रहता हो, काफ़ी कफ रहता है, खांसते हैं तो कफ निकल के आ जाता है बाहर, उन लोगों को भी ये दवा जो हम बताएंगे काम करेगी। एक दवा और काफ़ी रोगों में काम करती है। और जिन लोगों को पांडु रोग बन जाता है, पेट बढ़ जाता है और पीलिया भी हो, उसमें भी काम करेगी। और जिन लोगों का भूख भी कम लगती हो, अंदर स्वेलिंग की वजह से भूख भी कम हो जाती है, तो उसमें भी काम करेगी ये दवा जो हम लेकर के आए हैं। जिन लोगों को खून का संचार कम है उनके लिए भी ये दवा काम करेगी। लेकिन हमारा यही कहना है, जो हमारी दवा चले उसमें आपको परहेज रखना है, जिससे कि आपको पूर्ण लाभ मिल सके। और जिन लोगों को सूजा पूरे शरीर पर आगे क्यों ना आ गया हो, पूरा शरीर पर क्यों ना हो गया हो, वो ठीक नहीं हो पा रहे, वो भी दवाई इसको यूज करें, जिससे उनको पूर्ण लाभ मिल सके। और उसके साथ साथ जो हम बता रहे हैं, टहलें, हवा में टहलें और गर्म कपड़े का सेवन करें, लगाएं, पहनें। और वैसा ठंडा वगैरह नहीं लेना चाहिए इंसान को, जिससे कि और प्रॉब्लम खड़ी हो जाए। चलो, हम आपको दवा बता रहे हैं। और ये दवा है, इस दवा का नाम है सोथारिलो। सोथारिलो ये जो है 40 टैबलेट की डिब्बी है और मार्केट से आपको 147 रुपये की मिल जाएगी। ये मैं दिखा रहा हूँ, 147 रुपये की मिल जाएगी सोथारिलो। सेवन करने की विधि,
2 गोली सुबह और 2 गोली शाम को खाना खाने के बाद गर्म पानी से लें, जिससे कि बिल्कुल कम से कम 3 महीने तो यूज करनी है आपको। 3 महीने में ये आपका रोग जड़ से ख़त्म हो जाता है। और मार्केट से काफ़ी एक महाराष्ट्र नदी काढ़ा आता है, उस काढ़े को भी ले लें। जिन लोगों को जोड़ों में दर्द भी रहता है बाजी बाजी के में, तो 3 ढक्कन महाराष्ट्र नदी काढ़ा, क्वाथ के नाम से भी आता है, बैद्यनाथ डाबर कंपनी का, खाना खाने के बाद सुबह और शाम लें। और वही मैं कह रहा हूँ कि मेरे इस दवाई चलाने के साथ साथ परहेज का विशेष तौर पर ध्यान रखें, जिससे आपको पूर्ण लाभ मिले। ये लिख रहा है इस पर भी, शोध में भी काम करती है, पांडु रोग हो उसमें भी काम करती है, और सूजा में भी काम करती है, सूजन आ जाती है। और जिन लोगों को कफ की विकार, कफ रहता हो और रक्त वर्धक भी है इसका, और अंदर अग्नि भी प्रज्वलित करती है, जिससे कि आपको भूख भी लगेगी। और खटाई वगैरह नहीं खाएं। चावल है, उड़द की दाल है, राजमा है, ये चीज़ नहीं लेनी चाहिए, जिससे आपको रोग, अगर ये चीज़ यूज करोगे, और बाहर का टिक्की, समोसे, बर्गर बिल्कुल बंद कर दें आज से ही, जिससे आपको पूर्ण लाभ मिल सके। और मेरा यही कहना है कि मेरे बताए हुए अनुसार आपको लाभ मिले, पूर्ण लाभ मिले तो बहुत ही अच्छी बात है, और नहीं तो अपने नज़दीकी डॉक्टर या हमसे संपर्क कर सकते हैं। और अपना कोई भी सवाल हो वो हमें कमेंट बॉक्स में लिख करके भेजें, जिससे हम आपको पूरा दे सके, बताएंगे आपको जो भी आप पूछेंगे। और मेरा वही कहना है कि हमारे चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें, और बेल आइकन घंटी दबाना ना भूलें। नमस्कार।